C and back with another hauntingly thrilling, not a suspense novel, more like your weekly dose of horror, courtesy moi. So why don't we just cut to, cut to the chase and get down to business. It's been a long day, and I don't want it to be longer. And I know it's pretty late, so let's just get down to business. तो आज की पहली स्टोरी आ रही है मुअज़्ज़म साहब की। मुअज़्ज़म साहब ये कहते हैं कि ये छुट्टियों में 2014 में अपने नाना के घर गए थे। वहाँ मीटअप शीटअप था, कज़न वज़न वगैरह वगैरह। तो ये उनके घर के फर्स्ट फ्लोर पे कमरा इनको मिला था, और ये वहाँ पे रिहाइश पजीर हो गए हुए थे टेम्पररीली। तो सिचुएशन कुछ ऐसा था कि सीढ़ी चढ़ के सामने एक कमरा था और वो इनके पास था, और उसके बिल्कुल ही तो करीब ही एक वॉशरूम था जिसके बाहर बेसन लगा हुआ था दरवाजे के बाहर। तो उधर ये था कि एक आईना भी था। तो वहाँ खड़े होके अगर आप देखें तो अगर कोई सीढ़ी पे है तो वो नज़र आता है उस आईने से। तो ये अपनी कहानी बताते हैं कि ये इनका नाना का घर का सीन थोड़ा सा ऑफ था, और ये मतलब ये तो खैर बचपन की बात कर रहे हैं कि ये उस टाइम पे जाया करते थे, तो जो उसका सीन था। और कहते ये हैं कि जो दिन ये आए हुए थे रुकने के लिए, तो कज़न के साथ एक मतलब चल रहा था, ज़रा सा तफरी प्रोग्राम चल रहा था, और उस दिन कोई ख़ास एजेंडा नहीं था। और ज़्यादातर जो कज़न या जो रिश्तेदार जो भी थे वो इनके पास फर्स्ट फ्लोर पे आके इनके साथ मतलब मिल रहे थे, तफरी कर रहे थे एंड सो ऑन। अब इसी तरीके से दोपहर में किसी टाइम इनके एक कज़न आए और सीढ़ी चढ़ते हुए वो दिख गए, क्योंकि ये रूम ऐसा था, और छुप गया वो वहाँ पे। तो ये कहते हैं कि मैं बड़ी इस शराफत से वॉश बेसिन की तरफ गया और वहाँ आईने में मैंने देखा, तो वो रिफ्लेक्शन में वो बंदा नज़र आ रहा था। तो मतलब वो डराने के लिए इनको छुपा हुआ था, लेकिन इन्होंने उसको पकड़ लिया। और उस दिन जो था वो सारा का सारा सीन ही कुछ ऐसा चल रहा था कि जो भी आ रहा था मतलब ऊपर इनसे बात इनसे तफरी करने या कुछ भी करने, तो एक समझ ले एक सीन चल रहा था। तो इसी तरीके से आदत हुई हुई थी इनको कि कोई ना कोई आ रहा है, कज़न वगैरह वगैरह जो भी घर आ रहा है उनके साथ ऊपर आ रहा है। तो उस दौरे में मतलब दौराने में क्या हुआ कि एक औरत जिसने काले कपड़े मतलब पहने हुए थे, और मतलब एक ड्रेस था अच्छा फॉर्मल, लेकिन वॉज इन ब्लैक, उसके घुंघरियाले बाल थे खुले हुए, और वो सीढ़ी चढ़ी और वो एक जगह जाके छुप गई जिस तरह कज़न पहले छुपा था। तो अब ये कहते हैं कि इनको लगा कि शायद ये खाला हैं और अब वो भी इसमें शुरू हो गई है मेरे साथ। तो ये एज़ यूजुअल उधर बाहर निकल के वॉश बेसिन के पास गए देखने के लिए कि मतलब रिफ्लेक्शन में कहाँ खड़ा है और कौन खड़ा है। तो पता चला वहाँ कुछ भी नहीं था। अब वही बात कि मतलब ये क्या था, और हालत बकौल इनकी ऐसी हो गई, अपनी बता रहे हैं कि ये नीले पीले पड़ गए थे। और ये फ़ौरन जो है जब नीचे गए और देखते हुए तो कोई भी नहीं आया, मामू जल्दी से मामू के पास गए नीचे। तो मामू ने कहा कि इस तरह की चीज़ें इस घर में हैं, इसी वजह से हमने उस घर को छोड़ा, और यहाँ नाना मतलब अलग रहते हैं, ये किसी और के साथ तो ऊपर कोई नहीं रहता। तो उन्होंने अपना फिर किस्सा बताया कि इस घर में ऐसा हुआ कि एक दफ़ा मैं ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे था और मैंने बैल्कनी का दरवाज़ा खोला तो देखा कि उसमें कुछ तार पड़े हुए, उनको आग लगी हुई। तो मैं भाग के उसी कमरे के बाथरूम में गया, पानी भरा बाल्टी में फेंकने के लिए। जब बाहर आया तो कोई तार भी नहीं थे, ना कोई आग थी। तो यू गेट द जिस्ट ऑफ द प्लेस। तो थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दैट स्टोरी। और आगे पे बात करते हैं जनाब हम अपनी दोस्त अनाशा की,
जो ये बताती हैं कि ये कराची से हैं। और एक दफ़ा, क्योंकि इनके मतलब घर का थोड़ा सा स्केच बताऊं, तो घर में इनकी वालदैन जो थे बहुत लड़ना शुरू हो गए थे, और इस हद तक लड़ाई हो गई थी कि अक्सर इन लोगों को मतलब वहाँ से हटाने के लिए कोई फजूल काम दे दिया जाता था। अब ये कहती हैं कि इनको और इनकी बहन को बोला कि इसी तरह का एक दिन था, थोड़ी घर में अफाड़ा उड़ी चल रही थी, तो स्टोर जाके साफ़ कर लो। बकौल इनके कि जब इन्होंने स्टोर को साफ़ करने लगी और उधर मतलब सफाई करने लगी, तो इनको एक वहाँ तावीज़ मिला, जिसको खोल के ऐसा लगा कि उस पर कोई दो तस्वीरें बनी हुई, एक आदमी औरत की, और वो एक दूसरे से मतलब बैक फेसिंग है, और उसके बीच में कुछ लिखा हुआ है जो कि बकौल इनके के ट्रांसलेट हो रहा था इनटू समथिंग एज फार एज जो इनको समझ में आया, जुदा, लाइक सेपरेशन। तो ये बताती हैं कि उस दौरान में ठीक ठाक घर में प्रॉब्लम्स थी, और हो सकता है कि इनकी वालदैन डाइवोर्स कर लेते, लेकिन जब ये चीज़ लेके अपने घर वालों के सामने गई तो इनकी वालदा रोने लगी। इनके वालिद साहब ने फ़ौरन अपने बड़े भाई को कॉल की, जो कि थोड़े इस्लामिक स्कॉलर टाइप आदमी थे, तो उन्होंने उस चीज़ को लिया। फिर मौलवियों का से कंसल्ट किया, तो बात ये निकली कि किसी ने इन पे जादू किया है आउट ऑफ स्पाइट और जेलसी में, कि ये बहुत सक्सेसफुल जा रहे थे, तो इन पे किसी ने कोई घर में प्रॉब्लम के लिए कुछ किया, और उसका अल्टीमेट गोल यही था कि इनकी तलाक हो जाए और घर तितर बेतर हो जाए। तो उस एरिया घर में तो कोई आता नहीं था, तो इन्होंने फिर मेड को इंटेरोगेट करने लगी। तो वहाँ से पता चला कि इनके जो नेबर, जो इनके साल पुराने नेबर्स हैं, वो इनके तरक्की के ऊपर जेलस होकर उन्होंने ये काम किया। तो बहरहाल उस मेड को तो निकाल दिया और वो तावीज़ डिस्पोज कर दिया, लेकिन फिर इन्होंने बाहर ऐसे इस तरह के रिश्तेदार जान पहचान वालों से ताल्लुकात ख़त्म कर दिए। तो थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दैट स्टोरी। और इसको सुन के मतलब फिर अंदाज़ा वही होता है ना कि मतलब ना दिन में चैन ना रात में चैन। अब आप इसके आगे स्पाइडरमैन लगा दें, वो आपकी मर्ज़ी है। तो आगे बात करते हैं, एंड लेट्स टॉक अबाउट राबिया कहती हैं कि इनका इंडिया से ताल्लुक़ है, और इनके एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स कह लें, क्योंकि मतलब ऑल टाइप ऑफ पीपल थे उसमें, रिश्तेदार से लेके दोस्त वगैरह। तो एक 10 लोगों का ग्रुप जो था वो कैंपिंग करने गया था एक तालाब यानी लेक के पास। तो ये बता दें कि वो थोड़ा सा फील्ड एरिया था, जहाँ पे मतलब थोड़ी करीबी में फसलें लगी हुई थी, और इस तरह का एरिया था, तो काफ़ी ग्रीन और अच्छा मतलब सेटअप था। तो अब ये कहती हैं कि रात हुई, हम लोग सब मतलब एक दायरा बना के बैठे हुए थे, और गपशप चल रही थी। तो लिटरली एक छोटे बच्चे की रोने की आवाज़ें आना शुरू हो गई। अब और एवरीवन वाज एन अडल्ट, और कोई बच्चे साथ लेके ये गए नहीं थे। तो इन्होंने कहा कि ये मतलब ऑब्वियसली बात है, रात को लेट नाइट वीरानी के अंदर कोई बच्चा रोने लगे तो सब उठ के खड़े हो गए, आगे पीछे देखना शुरू कर दिया, और फिर एक फील्ड में पहुँचे। अब फील्ड में जब ये पहुँचे तो ये कहती हैं कि वहाँ जाके हमने देखा कि एक दूर एक आदमी सी कोई चीज़ खड़ी हुई है, और रोने की आवाज़ वहीं से आ रही है। तो सारे के सारे जो 10 लोग थे वो एक साथ हुए और उस तरफ आगे बढ़े। तो वो चीज़ जो थी, वो दूर से तो आदमी जैसी लग रही थी, जितना करीब जा रहे थे बहुत पतली सी लंबी सी कोई चीज़ थी, और जिसका ह्यूमनॉइड शेप था, लेकिन वो इंसान नहीं था। और वो आवाज़ें निकालता रहा और पीछे हटता रहा। अब ये जैसे जैसे आगे जाते गए और वो पीछे हटता रहा, तो इनको एहसास हुआ कि ये कुछ ठीक नहीं है। तो जैसे ही मतलब वो उसके आगे बढ़े, तो वो थोड़ा और पीछे जब जाने लगा, पीछे हटने लगा, तो वो आहिस्ता आहिस्ता करके एक अदद फॉरेस्ट पैच शुरू हो रहा था, उसके अंदर जाके दरख्तों में गायब हो गया। अब उसके गायब होने के बाद इनको एहसास हुआ कि अब वापस चलते हैं और बस यहाँ से सुबह निकलते हैं।
और ये लोग जल्दी से आके कैंप साइट पर बैठ गए। ये कहती हैं कि उस रात कोई भी नहीं सो सका क्योंकि रात भर उस बच्चे की रोने की आवाज़ें आती रहीं। और अब हम उस जगह पे कैंपिंग के बारे में ख़ासकर कोई खितना मतलब अब कोई एक्साइटमेंट नहीं रखते। तो थैंक यू वेरी मच फॉर सेंडिंग दैट इन। और पानी की ब्रेक। That's the thing with talking all the time. You need to have water breaks or besides पानी पीते रहना चाहिए, अच्छी चीज़ है। तो मूविंग फॉरवर्ड अब हम बात करते हैं हमारे दोस्त फहद एक गूगलू। और ये हमारे दोस्त बड़े ज़बरदस्त आदमी हैं। इनका चैनल भी है ऑन रेट्रो गेमिंग। और ये आप जाके यूट्यूब पे सर्च भी करें, इंस्टा पे भी इनको ढूंढें और मतलब फेसबुक भी देख लें। तो इनका कंटेंट बड़ा मज़ेदार होता है और ज़्यादातर पुराने गेम्स की बात करते हैं। एक अच्छे सेल्फ मेड आदमी है। तो बहरहाल वो इनकी तारीफ़ों की पुल बाद में बांधेंगे। अभी हम बात करते हैं उस कहानी की जो इन्होंने भेजी है। अब ये कहते हैं कि ये वाक़या कोई 10-20 साल पुराना नहीं है जो आप समझें कि ऐसा कुछ हो रहा है। और कोई ऐसी बात भी नहीं है कि बंदा बोले कि ये मतलब फ़लाने के साथ हो रहा है। ये इनकी सिस्टर के साथ हो रहा है। और अभी एज वी स्पीक इस वक्त ये प्रॉब्लम चल रही है। बेसिकली इनकी सिस्टर जो है एक बड़ी शानदार ऑफिस में काम करती हैं। एक बड़ी कंपनी है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका अपना एक मतलब बड़ा लैविश ऑफिस बना हुआ है और उसके अंदर ये मतलब ड्यूटी देती हैं। अब बात ये है कि ये बताते हैं कि वो जो उनको बताया गया कि उस बिल्डिंग के बनते ही एक फ्लोर था जहाँ काफ़ी कुछ प्रॉब्लमेटिक सीन चल रहा था। अब जैसे ही ओनर्स को इस बात का पता चला तो उन लोगों ने मतलब वो फ्लोर ऑफ लिमिट्स कर दिया, बंद कर दिया कि भाई इसको बंद ही कर दो। लेकिन अब वक्त के साथ साथ इनकी कंपनी इतनी एक्सपैंड हो गई कि उनको मज़ीद ऑफिस के अंदर जो है वो स्पेस चाहिए थी। अब वो फ्लोर खुल गया और आहिस्ता आहिस्ता करके वो पूरा कवर हो गया। अब ये कहते हैं कि वो जी इतना कवर हो गया कि अब वो सिर्फ एक रूम के अलावा सारे जो थे वो मतलब रूम्स ऑक्यूपाई हो गए और वहाँ स्टाफ भी आ गया और सब कुछ हो गया। लेकिन उस एक रूम को खाली छोड़ा गया, इवन दो स्पेस नहीं थी और उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। बहरहाल अब ये बताते हैं कि जब ये फ्लोर खुला था तो इस फ्लोर पे 3 बाथरूम थे। अब ये कहते हैं कि जब वो खोल के ज़रा सफाइयाँ रेनोवेशन हुई, क्योंकि काफ़ी अरसे से जब से बिल्डिंग बनी थी उसके कुछ अरसे के बाद से बंद था, तो एक बाथरूम लॉक था और फिर उसको खोलने की कोशिश की, वो खुल नहीं रहा था, धक्के भी दे रहे थे, नहीं खोल रहा था। तो मशीनरी ला के उसको तोड़ा गया। जब उसको तोड़ा गया तो पता चला कि एक बिल्डिंग का बाथरूम जो था वो अंदर से बंद हुआ था, मतलब अंदर से कुंडी लगी हुई थी जिसकी वजह से वो खुल नहीं रहा था। लेकिन बहरहाल उधर फिर भी स्टाफ रखा गया और वहाँ काम शुरू हुआ। तो लोगों ने कंप्लेन करना शुरू की कि हम जब चलते भी जा रहे हैं तो हमें ऐसा लगता है हमारे साथ कोई साथ हर वक्त होता है चहलकदमी में। और इसी तरीके से टाइपिंग की आवाज़ें आती थी और माउस मतलब आपने स्क्रीन अपना मॉनिटर छोड़ा हुआ है, कीबोर्ड माउस छोड़ा हुआ है, आप कुछ मिसाल है मोबाइल में लगे हुए, तो किसी ने माउस हिलाना शुरू कर दिया और इसी तरीके की मॉनिटर्स ऑन ऑफ होना और इस तरह की ये आम मतलब वहाँ का सेटअप था। इवन तो
जब मतलब फुली ऑक्यूपाई मतलब हो गया था। तो अब ये बताती हैं कि इनकी जो वो थर्ड वो जो फ्लोर था जिसके ऊपर ये सब कुछ कार्रवाई हो रही थी, वहाँ पे जो रूम खाली था वो एक नायाब चीज़ थी, क्योंकि पूरे ऑफिस में ऐसे कोई एम्प्टी रूम नहीं था जहाँ बंदा जाके चिल कर सके, लंच खा ले, या फिर इवन कमर सीधी करनी हो 5 सेकंड के लिए, 10 सेकंड के लिए, तो वो जगह, या नमाज़ पढ़नी हो, वो जगह बिल्कुल खाली थी और वहाँ पे आराम से लोग जाके ये किया करते थे। अब बात ये हो रही है कि अब जब उस रूम को इस्तेमाल करना शुरू किया, लाइक लोग वहाँ जाते थे ऑफ टाइम पे बैठने के लिए, कुछ करने के लिए, तो ये कहते हैं जनाब उस रूम में एक डेस्क था, और ख़ासकर जब नमाज वमाज के लिए लोग वहाँ जाने लगते थे तो उस रूम के जो वो डेस्क था उस पर बाल ही बाल होते थे और अच्छे लंबे, और रोज़ सफाई होती थी, वहाँ से सब कुछ साफ़ होता था। लेकिन नेक्स्ट डे आप जब भी जाओ या रिलैक्स करने या बैठने उस डेस्क पे जाओ तो वहाँ पे आपको हमेशा बाल मिलते थे, और ख़ासकर जो लोग नमाज़ पढ़ने जाते थे उनको तो ऐसा भी हुआ कि उनको टेबल और चेयर जो वहाँ थी उस पर बहुत घने बाल पड़े हुए मिलते थे। अब ये अभी मतलब चल रहा है मामला। तो अब ये कहते हैं कि उस रूम में अब अगर आप ब्रेक करने लोग जिस तरह जाया करते थे ऐसे कमर सीधी करने, जो एक दो लोगों ने बताया कि उस खाली रूम के अंदर भी मतलब कीबोर्ड्स चलने की और कंप्यूटर चलने की आवाज़ आती थी, जबकि वो रखे हुए होते थे, बंद हो या कुछ भी हालत में हो, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पे जैसे ही आप चिल करने लगे तो ये काम शुरू हो जाता था। अब उसी सेम एरिया में जो एक बाथरूम इनका था, बकौल इनके कि वो बाथरूम में भी ये इश्यूज थे कि पानी गिरने की आवाज़ आती थी, जब खोलो तो सूखा पड़ा होता था, और इस तरह का एक वहाँ पे कांस्टेंट एक इशू था। अब इसके साथ साथ अब ये बताते हैं कि भाई एक अभी रिसेंट हफ्ते में क्या हुआ कि 2 लड़कियां वहाँ गईं और थोड़ा सा नैप लेने के लिए, तो डेस्क पे हेड डाउन किया और थोड़ा सा आंख बंद करके सोने की कोशिश की। तो एक लड़की जो हेड डाउन की हुई थी वो दूसरी तो के सामने थी, तो उसको आवाज़ आने लगी करके। अब वो सोच रही है कि वो दूसरी वाली जो है वो है तो खर्राटे मार रही है, पता नहीं क्या कर रही है। इवेंचुअली उसने मतलब हेड डाउन ही था, उसका की आवाज़ एकदम से कम हुई और उस लड़की की चीखने की आवाज़ें आना शुरू हुई। अब जब जाके मतलब उसने मुंह उठा के देखा तो वो लड़की सामने अजीब हक्का बक्का चीखे जा रही है, उसका बुलाई जा रही है। तो उसने पूछा क्या हुआ, तो वो कहती है मैं इतनी देर से तुम पे चिल्ला रही हूँ, तुम मुंह क्यों उठा रही थी, क्या हो? तो उसने बोला मुझे तो सिर्फ मुंह की आवाज़ आ रही थी, तुम्हारी चीख तो अभी सुनाई थी है। तो उसने कहा कि तुम्हारे बराबर में मैंने एक लड़की देखी थी अभी जिस पर मैं चीखी, जिसने ब्लू जीन्स और एक काला सा टॉप पहना हुआ था और उसके मुंह पे पट्टियां लगी हुई थी काफ़ी ज़्यादा, कि मुंह समझ में नहीं आ रहा था, और उसके बड़े घने लंबे बाल थे। क्या तुम्हें महसूस ही नहीं हुई? उसने बोला नहीं। तो जाहिर सी बात है दोनों वहाँ से भाग निकले। अब इनकी सिस्टर जिसने जो ये सब कुछ देख रही हैं और एक्सपीरियंस कर रही हैं वो बताती हैं, वो अपना बता रहे हैं उसके बारे में कि वो काफ़ी नमाज और सलात और मतलब इन सब चीज़ों का बड़ा पाबंद है और बावजूद रहने वाली खातून है। तो वो उस रूम में अक्सर नमाज़ पढ़ने जाया करती थी, तो उनको एहसास होता था कि वहाँ कुछ है, लेकिन वो उनको डरा नहीं रहा है। और इनको एहसास शायद ये है कि कोई चीज़ बताना चाह रहा है और कुछ मतलब मामला है। तो इन्होंने एक पेन और पेंसिल वहाँ मतलब कागज़ पेंसिल छोड़ी हुई है कि अगर वो कुछ लिख के बताना चाहे तो वो बता सके। और फिर वो यही लिखते हैं कि ये देखो ये अभी चलता हुआ सीन है, तो जो होगा अगर कुछ नया होता है तो नेक्स्ट एपिसोड तक मैं बताता हूँ। तो थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दैट स्टोरी। अब आगे बात करते हैं हमारे दोस्त की, जो मतलब एक करीबी रिश्तेदारों के यहाँ एक सीन हुआ उसके बारे में बात करना चाह रही हैं। और ये बताती हैं कि बेसिकली इनकी एक रमज़ान की बात है अभी की। तो ये कहते हैं कि भाई बेसिकली इनके एक रिश्तेदार कह लें आप दूर के, जहाँ इनकी वालदा का बड़ा आना जाना था और काफ़ी क्लोजनेस थी, तो इन लोगों का इतना नहीं था।
तो वहाँ ये ऐसा सिलसिला हुआ कि उनके जो उन मतलब लोग थे, उनके वालिदैन यानी ग्रैंड पा, ग्रैंड माँ, ग्रैंड पेरेंट्स कह लें, वो अभी हयात थे। उसमें से ग्रैंड फादर की तबीयत बड़ी ख़राब थी और उनकी जो वाइफ थी ग्रैंड मदर, वो उनकी खिदमत करती रहती थी और बड़ी फिट खातून थी, मतलब सेहत वाइज शी वॉज ओके। और ये फर्स्ट फ्लोर पे इनका कमरा था और सिलसिला चल रहा था, उनका भी वालदा इनसे मुलाकात करने जाया करती थी। तो ये कहती हैं कि भाई एक दिन ख़बर आई कि भाई ग्रैंड मदर का इंतकाल हो गया है और ये लोग ये पहुंची हैं, क्योंकि थोड़ा सा ऐसा अफेयर था कि घर में ही सब कुछ हो रहा था। तो इवन उनकी जो दोस्त की वालदा थी, उनका गुस्ल वगैरह भी उन्होंने मैयत का किया और सब कुछ किया। तो कहते हैं वो दिन गुजरा और ये अब रात को थी अपने घर पे, तो इन्होंने खुद जो लिखने वाली है, उन्हीं ने अपनी वालदा को छेड़ा कि आज रात वो आपका शुक्रिया अदा करने आएंगी, आपने इतनी खिदमत उनकी की है। तो अब इस तरह की बातें हो के बात ख़त्म हुई और रात का टाइम था और रमज़ान था, तो सहरी पे उठना था, तो सब लेट गए। अब एसी, मतलब एक टिपिकल देसी चीज़ के एक एसी वाले कमरे के अंदर सारे लोग सो रहे होते हैं, तो कोई नई बात नहीं है। तो ये कहते हैं कि भाई इनकी आंख खुली तो इनकी वालदा जो थी वो सबको मतलब ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के उठा रही थी, तो ये समझी कि शायद सहरी का टाइम हो गया है, लेकिन वो इनफैक्ट रात का 2-2:30 बजे का टाइम था। अब जनाब वहाँ जब देखा, पूछा, तो उन्होंने बताया कि मतलब सहरी के लिए नहीं उठा रही हूँ, आवाज़ें आ रही हैं अजीब सी। तो इन्होंने कहा हमें तो कोई आवाज़ नहीं आ रही। कहती हैं तो मुझे हैरत है, इतनी तेज़ आवाज़ तुम लोगों की नहीं आ रही, लेकिन बहरहाल कमरे के बाहर से उन्होंने फिर इशारा किया कि शायद कोई आवाज़ वहाँ से ओरिजिनेट कर रही है। तो उन लोगों ने कहा कि वहाँ मतलब एसी है जो आउटर लगा हुआ होता है, तो शायद उसकी वजह से कुछ प्रॉब्लम हो रही है। लेकिन बहरहाल इसी चीखो पुकार में सहरी का टाइम हो गया और फिर वो बात ख़त्म हो गई, सहरी करके सब सो गए, वक्त गुजर गया। कुछ दिन गुजरे तो वो मासी जो उनके यहाँ जाती थी वो इनके यहाँ भी आती थी, तो उससे पता चला कि वहाँ कुछ अजीब एक खौफ की लहर फैली हुई है और हर कोई जो है और बड़ा डरा हुआ है। हत्ता कि फर्स्ट फ्लोर जहाँ पे इनकी ग्रैंडफादर का रूम था, वहाँ से वो शिफ्ट हो गए हैं और अब उस कमरे में कोई अकेले जाता ही नहीं, और अगर जाते हैं तो सब ग्रुप में जाते हैं। इनको बड़ी हैरत हुई। इन्होंने, लिखने वाली ने सोचा कि इनको अपनी ग्रैंड मदर से इतना डर लगता है। लेकिन बहरहाल ईद पे गए तो पता चला कि जी इनकी उनके मतलब ग्रैंड माँ भी गई और उनके पोते भी चल बसे। तो बड़ा अफसोस हुआ, शौक हुआ, एक जवान आदमी मतलब वो कैसे चला गया। तो वहाँ फिर बात ये हुई कि जिस रात मतलब आखिरी रात थी ग्रैंड माँ की, उस रात जो था वो जब सब हो गया था तो इनके पोते ने ही जाके मतलब उनकी लाइट कमरे की ऑफ़ की। फिर उन्होंने फिर आवाज़ दी कि कमरे के मतलब पर्दा डाल, मतलब लगा, दरवाजे का पर्दा था तो पर्दा लगा दो, क्योंकि रूम इनका आमने सामने था, यानी कि ग्रैंड पेरेंट्स के सामने रूम जो था वो ग्रैंड सन का था। तो काफ़ी उसने चक्कर लगाए, कभी पानी पिलाया कभी कुछ, और उसके बाद इनकी वालदा ने उसको मतलब देखा तो 3 दफ़ा ऐसा वो कर चुका था कि वो जाता था, पर्दा हटाता था, अंदर देखता था और वापस आ जाता था। तो इनकी वालदा ने उसको डांटा और बोला इनको तंग नहीं करो, सोने दो। हमारा तो तंग नहीं करो और सोने दो। और वो रात गुजर गई। सुबह उठ के वो अपने दफ्तर चला गया और कुछ ज़्यादा बात नहीं की। और वहाँ सुबह फिर ख़बर आ गई कि भाई इनकी जो दादी हैं उनका इंतकाल हो चुका है, जो कि बिल्कुल ही फिट थी, और ग्रैंडफादर ज़िंदा थे, लेकिन वो जो फिट खातून थी वो चली गई। इस इंकिशाफ के बाद और इस शौक के बाद उसने घर आके बताया कि रात में मैंने देखा कि कोई अंधेरी से मतलब एक इंसानी शेप में चीज़ें जो कि सही से नज़र नहीं आ रही, बस एक धड़ सा है, लाइनें बनी हुई हैं, उससे धड़ एक बना हुआ है। वो बार बार उस कमरे में 3 दफ़ा मैंने जाते हुए देखा।
मैं डर के मारे उठ उठ के जाता था कि आखिर ये मेरे दादा दादी के कमरे में क्या कर रहा है, लेकिन वहाँ कुछ होता ही नहीं था। तो वो रात उनकी आखिरी रात निकली, तो वो क्या था जो उनके कमरे में किया, मौत का फरिश्ता बन के, या वो वाकई मौत का फरिश्ता था। तो अब ये पूरा वाकया डिफाइन करने के बाद उस लड़के को बुखार चढ़ गया, और बुखार एक्सटेंड रहा और कुछ दिन में वो भी चल बसा। तो ये यही बताती हैं कि ये इनकी स्टोरी थी, और मतलब हम तो शॉक में चले गए, ये मतलब हुआ क्या उस घर में। तो थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दिस स्टोरी। और महज इत्तेफाक हो सकता है, और होने का बहुत कुछ भी हो सकता है, लेकिन एंजल ऑफ डेथ आज तक तो किसी को नज़र नहीं आया। लेकिन खैर, moving on and talking about the story that's coming from मरियम साहिबा जो अपनी कहानी सुनाना चाहती हैं, वो एज यूजुअल इज़ द टॉप ऑफ द लॉट। और बेसिकली इन कंटिन्यूएशन विद आवर लास्ट एपिसोड, तो उसकी भी कुछ यही स्टोरी थी जो कि इसकी है। और लेकिन इसका और उसका सिनेरियो बहुत फ़र्क है। अब ये बताती हैं कि इनकी मतलब जब ये इसकी स्टोरी बता रही हैं तो मतलब 2 4 5 साल पुरानी कहानी बता रही हैं, एज फर एज जो आई एम गेटिंग फ्रॉम दिस। ये बताती हैं जब इनकी छोटी बेटी 5 साल की थी, तो उनके वालिद जो थे वो अक्सर ऐसी ड्यूटी पे थे कि मतलब वो पाकिस्तान ऊपर नीचे घूमते रहते थे। तो अक्सर ऐसा होता था कि वो घर पे हफ्ता हफ्ता नहीं होते थे। तो इन्हीं एक टूर्स में किसी खुले बाज़ार में किसी बड़ी बी ने एक अदद ब्लू कलर का टेडी बियर बेचा था, जो कि ये इन्होंने लाके अपनी छोटी बेटी को दे दिया था। अब कहती हैं ये कि जब से वो चीज़ आई घर में, छोटी बेटी ने सारे खिलौने, और बहुत खिलौने थे उसके पास, छोड़ छाड़ के वो बस उसी के साथ लगी रहती थी, और वो बातें करती रहती थी उससे। और वो अजीब मतलब एक अजीब उसकी अटैचमेंट थी, जैसे किसी असली शख्स के साथ बातचीत होती है, तो वैसे ही वो उसके साथ थी। अब हैरत ये थी कि 5 साल का बच्चा है, तो मतलब उसको और भी बहुत सारी चीज़ें अट्रैक्ट करती हैं, लेकिन उस पर बहुत ही ऑब्सेस्ड किस्म की एक उसके साथ अटैचमेंट थी। और मैं यही सोचती थी कि ये उसका फेवरेट टॉय है, और मेरी मतलब गलती है कि मैं इतना सोचूं इस बारे में। बच्चा है, बच्चे को खेलने दो। तो अब ये कहती हैं कि एक दिन ऐसा हुआ कि एक टेंट सा इनको दिया हुआ था, बच्ची के पास एक टेंट भी था, तो उसमें से बड़ी हंसी की खिलखिलाने की आवाज़ें आ रही थी। अब इनको बड़ी हैरत हुई, क्योंकि अपनी बेटी की आवाज़ तो बहुत अच्छे से पहचानती थी, इसके अलावा एक और भी हंसी की आवाज़ें आ रही थी। और वो जो आवाज़ थी वो इनकी बेटी की नहीं थी, और वो एक शॉक फैक्टर इनको लगा। तो उन्होंने टेंट का कवर फ़ौरन से हटाया, तो देखा तो इनकी बेटी वही ब्लू टेडी बियर के साथ बैठी हुई, और वो बैठा हुआ बिल्कुल ऐसे उसके सामने जैसे कि उनसे बात कर रहा है, और वो हंस रही थी उससे बात करते हुए। अब बकौल इनकी कि इनको इतना ऑफ ये सीन लगा कि उन्होंने फ़ौरन बेटी को बोला चलो उठो, ब्रश करो, और सोने का टाइम हो गया, वगैरह वगैरह। इन्होंने टेंट के अंदर ही उस टेडी बियर को छोड़ा, क्योंकि इट वाज मतलब काफ़ी हद तक इनको डरा दिया था उसने, और एक बहुत मतलब अजीब सी फीलिंग आ रही थी। तो कहती हैं कि मैंने उसको टेंट में छोड़ा, और मैं उसको कहानियाँ सुनाने लग गई। और एहसास फिर मुझे हुआ कि जब वो शायद लड़की को उठने को कहा टेंट से, तो उसने उठा के वो उस टेडी बियर किसी टाइम में निकाल दिया होगा, तो वो
सामने ही मतलब एक कुर्सी पे बैठा हुआ था, और वो ऐसे बैठा हुआ था जैसे कि वो मेरी कहानियाँ जो मैं अपनी बेटी को सुना रही हूँ सुन रहा है। अब ये कहती हैं कि बहुत अजीब मुझे वो मंज़र लगा, और मैंने फ़ौरन उसको टेडी बियर को उठा के टेंट के अंदर फेंक दिया था कि नज़र ही ना आए और थोड़ा सा दिमाग पे से वो उतरे। तो अब ये उसको सुला के जब वो सो गई, वो निकली और जाके लाउंज में बैठने लगी टीवी लगा के, तो देखा कि टेडी बियर वहाँ पड़ा हुआ है। अब इनकी तो हवा निकल गई उसको देख के कि टेडी बियर यहाँ कहाँ से आ गया। तो ये फ़ौरन कमरे में देखने गई और टेंट के अंदर झांका तो टेडी बियर वहीं था, और फिर ये बाहर निकल के गई तो देखा वहाँ नहीं था लाउंज के अंदर। आप तो उन्होंने सोचा कि शायद मेरा दिमाग जो है ना ख़राब हो गया, और बेहतर ही है कि अब सो जाते हैं, और ये अपनी बेटी के पास ही जाके लेट के सो गई। अब ये कहती हैं कि इस हरकत के बाद से तो एक अजीब सी मुझे उस चीज़ से नफ़रत भी हो चुकी थी और खौफ भी हमेशा रहता था। अब जनाब ये कहती हैं कि इसी तरह इनके हस्बैंड एक दिन मतलब गायब थे, घर से गए हुए थे नौकरी पे, और ये इनको याद पड़ता है कि इनकी बेटी बातें करना शुरू हुई कि मैं पैकिंग कर रही हूँ और इतने छोटे से बैग में सामान डाल लिए हैं, और कि ये जो मेरा दोस्त है यानी वो जो भालू है टेडी बेयर, वो इसको कहीं लेके जा रहा है ऐसी दुनिया में जहाँ परियां होती हैं और वो उनसे दोस्ती करना चाहती हैं। इनको डर तो बहुत लगा, लेकिन इन्हें का ये बेवकूफ़ी की बातें हैं और इस पर मैं पता क्यों सोच रही हूँ। और ओबियसली हस्बैंड भी घर पे नहीं थे, तो एक फियर फैक्टर तो था। तो ये कहते हैं कि जनाब वो दिन निकला, और रात के टाइम मतलब ये क्या कहते हैं सोने के लिए जब लेटे, तो बेटी का अपना रूम था क्योंकि बड़ी और भी बेटियां जो उनकी थी बड़ी, वो भी सोती थी मतलब एक ही बड़े कमरे में, एक तरफ वो एक तरफ ये। तो वहाँ से चीखो पुकार की आवाज़ आई, तो वहाँ गई तो देखा कि जो मतलब बच्चे उठे हुए हैं और डरे हुए हैं, और ये छोटी वाली जो है वो रो रही है, और वो कह रही है कि वो भालू जो है मुझे लेके जाना चाहता है, मैंने नहीं जाना, और ये सब मतलब इस तरह की बातें कर रही हैं। हम लाइट वाइट खोली और उसको मतलब समझाने की कोशिश की कि बेटा ये तुम्हारे जहन की चीज़ें। तो उन्होंने देखा कि उसके ऊपर छोटी बच्ची पे ब्रूजेस पड़े हुए थे, नील के निशान थे, जैसे किसी ने उसको पकड़ा है और बाकायदा उंगलियां उस पर बनी हुई। अब ये देख के वो डरी, और वो जो थी वो क्या कहते हैं बच्ची जो थी वो उसी भालू पे चीख रही थी। तो एकदम से इन्होंने नोटिस किया कि एक बड़ी धीमी सी आवाज़ आ रही है और आदमियों जैसी आ रही है, और उस भालू में से आ रही है जिसमें वो कहता है कि डरो नहीं, मैं तुम्हें एक नई दुनिया दिखाने चाहता हूँ जहाँ तुम्हारे दोस्त तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। अब ये सिलसिला सुनना था और ये तो पागल हो गई। इन्होंने बच्ची को पकड़ा, इन्होंने सबको पकड़ा जो भी घर में था, उसको गाड़ी में डाला और सीधा अपने घर यानी कि अपनी वालदा के घर पहुंच गई। बच्चों को उतारा और अब फैसला कर लिया कि मैं उस भालू को जाके आग में फेंक देती हूँ। जब इनकी वालदा ने ये सुना तो उन्होंने इनको रोका और बोला अब सुबह देखते हैं, अभी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। सुबह के टाइम फिर एक औरत के पास लेके गई जो कि काफ़ी मतलब रिलीजन एंड इस तरह की चीज़ों में एजुकेटेड थी। तो उसने इनको बोला कि तुम घर से भालू मेरे पास लेके आओ और उनके घर पे लाओ और वगैरह वगैरह, और ये फिर उसको पकड़ के लाई, और उसने बिल्कुल ऐसा एक्ट नहीं किया, वो बिल्कुल एक नॉर्मल भालू की तरह डेड था। वो लेके उनके घर में गई, वो बाहर मतलब विरांडे के अंदर ही उन्होंने उसको डाल के कुछ पढ़ना शुरू किया, और बकौल इनके कि सेशन चलते चलते मतलब शाम वगैरह रात हुई, और रात होते ही एक तो जहाँ वो बाहर बैठे थे वहाँ की एक वहाँ जो भी लाइट लगी हुई थी वो बंद हो गई। उसके बाद ऐसा महसूस हुआ कि ऐसे देखा मतलब अंधेरे के अंदर कि उस भालू की गर्दन लंबी हुई है और आंखें भी चमकने लगी हैं। ये अपनी रेसिटेशंस करती रहीं, ये चीज़ें पढ़ती रहीं, सब कुछ करती रहीं, और अजीब सी मतलब उसकी
हरकतें दिखी और उसके बाद उसने एक बड़ी ख़तरनाक सी चीख निकाली और वो एक नॉर्मल भालू की तरह नीचे चीज़ गिर गई। अब दिन मतलब उस को छोड़ दिया और फिर दिन का इंतज़ार करने के बाद उस चीज़ को उठा के कच्चे में फेंक दिया, क्योंकि उस औरत ने कहा कि जो भी इस चीज़ मतलब आ गया था उसको मैंने भगा दिया है। अब ये कहती हैं कि जनाब वो दिन तो हो गया और वो जो भी चीज़ थी वो निकल गई और मैंने सीधा जाके घर जाके अपनी बच्ची से लिपट के रोई, लेकिन अब खिलौने ख़रीदते हुए बच्चों के लिए बहुत डर लगता है। तो thank you very much for sharing this story, and thank you very much for listening to this podcast, and I hope everyone's enjoying themselves. बहुत जल्द एक स्टोरी मैं सुनाना चाहता हूँ जो कि हमारे एक दोस्त ने भेजी है। उज़ैर इरफान नाम है उनका, और उनके रेंडिशन ऑफ दिस स्टोरी मैं एक सेपरेट वीडियो में ऑब्वियसली चलाऊँगा। तो दिस वाज सेशन 95 in the late of the night in wherever I am. So thank you very much for liking, sharing, subscribing. If you're not a subscriber, please subscribe. Then that number gives me shakti. So thanks again, and please email your stories onto my email address. It's like probably in the description this video. Other than that, लॉस्ट टेप्स एक हमारा इनिशिएटिव है जो कि इस तरीके से है कि अगर किसी को अपनी ही आवाज़ में कुछ स्टोरी चलानी है तो वो ऑडियो फाइल मुझे भेजते हैं एंड आई जस्ट फिक्स इट अप एंड पुट इट ऑन। और उसके लिए ये है कि आवाज़ में कोई मतलब हिंड्रेंस ना हो, पीछे से कुछ आवाज़ ना आ रही हो, लाइक पंखे की आवाज़ या खिड़की खुली हो उसकी तरह की आवाज़, एक साइलेंट कमरे में आवाज़ मतलब डिस्टर्बेंसेस बंद करके रिकॉर्ड करके भेजें तो लोगों को भी सुनने में आसानी होगी और आप भी दोबारा सुनेंगे तो अच्छा लगेगा। तो दिस वाज सेशन 95 and nearing the century very fast, so keep tuning in and keep supporting. Allah Hafiz.